लड़का आईपीएस ऑफिसर को थप्पड़ मार के चला जाता है। बाद में मैडम गुस्से से पुलिस को बोलता है उसे पकड़ने के लिए। इसके बाद दूसरा लड़का आकर बोलता है, मैडम आपको जिसने थप्पड़ मारा वह मेरा दोस्त है। मैडम कहती है, तुम्हारा दोस्त का इतना बड़ा हिम्मत है, मुझे थप्पड़ मार के चला गया। लड़का कहता है, मैडम जो भी किया आपके अच्छे के लिए किया। बाद में मैडम कहता है, तुम कहना क्या चाहती हो? लड़का कहता है, मैडम आपकी पानी का बोतल में दोनों ने जहर मिलाया। इसके बाद मैडम जब दोनों को पूछता है तो लड़की भड़क जाता है और कहता है, आपके पास प्रूफ क्या है? बाद में मैडम कहती हैं, मेरे पास तुम दोनों का वीडियो है। बाद में लड़की मैडम से माफी खोजने लगता है।